بسم الله الرحمن الرحيم बिसमिल्लमरहिम नमदून आला रसूल करीम अमैकुम प्यारे दोस्तों इल्मे नाफ़े चैनल में आपको खुश आमदी मेरा नाम मोहम्मद अहसान सज्जाद है और सिलसिले सिलसिला सरतुलनबी सल्ला वसलम की इस वीडियो में हम कबीले क्रैश की शाख जुहरा बिन बिनकलाब और उसके मशाहिर आलाम के बारे में बात करेंगे दोस्तों कबीला बन जुहरा की ख़ास बात यह है कि ये रसूल अल्लाह वसल्लम के ननियाल थे क्योंकि आपकी वालद मोहतरमा हज़रत आमना बिनते वहब इसी कबीले से ताल्लुक रखती थी आमना के वालिद और नबी करीम वसल्लम के नाना वहब बिन आब्द मनाफ अपने ज़माने में बनु जहरा के सरदार थे हज़रत आमना अपने शोहर अब्दुल्ल् बिन अब्दुलमतलब के साथ ज़्यादा अरसा न गुजार सकी और अब्दुल्लह नबी करीम सल्ला वसम की पैदाइश से तकरीबन छः माह पहले ही यसरब यानी मदीना मुनवर में अल्लाह को प्यारे हो गए जब आदरत सल्ला वसलम छः साल की उम्र को पहुँचे तो आपकी वालदा आमना आपको यसरफ लेकर गई, जहाँ से वापसी पर मकाम अबा पहुँच कर बीमार हो गई और बिल आपको छोड़ कर इस दार फ़ानी से पूछ कर गई। नबी करीम सल्हु वसलम ने हिजतलमिदा के सफ़र के दौरान मकाम अबवा पर रुक कर अपनी वालदा की खबर मुबारक की ज्यारत भी की और उनको याद करके आपदीदा हो गए दो सौ हजरत आमनक की चचाजाद बहन हाला बिनते वहैब नबी करीम सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब की सौजा थी जिनके बतन से हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब और सफ़िया बिनते मुत्तलिब पैदा हुए हाला के भतीजे मकरमा बिन नौफिल रजील तन मोलफुल्कलूब साबा और बुन जहरा के अश्राफ़ में से थे ये भी उस तजारतीफले में शामिल थे जो गज्व बदर से पहले अबू सुफ़ियान की सरकर्दगी में शाम से माले तजारत लेकर आ रहा था और जो जंग का सबब बना था अपने इसी काफले को बचाने की गर्ज से कुरैश अबू जहल की सरपरस्ती में मक्का से निकले थे लेकिन जब मालूम हो गया कि काफिला सही सलामत मदीना मनवरा के अतराफ़ को अबूर कर गया तो फिर भी अबू जहल रूर और तकबर में पीछे न हटा लेकिन कबीला बनु जोरा के लोगों ने यह कहकर कि अब मखरमा बिन नौफल और हमारे तजारती काफिले को कोई ख़तरा नहीं बनु अधी के साथ मिलकर कुरैश के उस जंगी लश्कर का साथ छोड़ दिया और वापस लौट आए तो सो हजरत आमना बिनते वहब के एक और चचाजाद जो हाला बिनते वहब के भाई थे अबू वक़ास थे ये अबू वकास अजीम सहाबी और फ़ात ईरान हजरत साद बिन नबी वक़ास रजी अल्लाह तन के वालिद थे हजरत नबी वक़ास मुस्ताबद दावात अशर मुबरम में से एक और इंतहाई शुरू में इस्लाम लाने वाले साहबी थे अपनी वालदा के हद दर्जा फर्मा बरदार और इताज़ शार थे लेकिन जब इन्होंने इस्लाम कबूल किया तो इनकी वालदा ने खाना पीना छोड़ दिया और इनसे कहा कि जब तक तू वहाँ हजरत सल्ला वसलम की नबूत से इंकार न करेगा तब तक मैं कुछ ना खाऊँ पीऊँगी लेकिन इससे साद रोज़ी अल्लाह तमाम की जबी ने पर शिकन तक न पड़ी चुनाचे एक रिवायत के मुताबिक इन्हीं के बारे में सुर अनकबूत की ये आयत नाजिल हुई वा और हमने हर इंसान को अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने की नसीहत की है हाँ अगर वो ये कोशिश करें कि तुम मेरे साथ उसे शरीक कर लो जिसका तुम्हें इलम नहीं तो उनका कहना ना मानना तुम सबका लौटना मेरी ही तरफ है फिर मैं हर उस चीज़ से जो तुम करते थे तो मैं खबर दूँगा दोस्तोंजरत साद रजी अल्लाह तल्ला के रास्ते में तीर चलाने वाले पहले शख्स थे और इंतहाई माहिर तीर अंदाज़ थे गजब अहद के सख्त मौके पर नबी करीम सलील वसलम हज़रत साद को तीर पकड़ाते जाते और फरमाते कि ए साध तू तीर बरसाता जा मेरे माँ बाप तुझ पर क़ुरबान तमाम बड़े गजवात में इसी तरह नबी करीम सल्लाम के शाना बशाना रहेरतम फ़ारूक रजी अल्लाह अन, जिस वक्त खिलाफत की मसनत पर जलवा फ्रोज़ हुए तो इराक़ की मुहिम के लिए नए सिरे से सारे अरब से फ़ौज इकट्ठी की और साथ में नबी वक़ास रजी अल्लाह अन को फौज का सपा सलार बनाकर इराक की तरफ रवाना किया जिनका सामना खादस्य के मैदान में रस्तम की फ़ौजों से हुआ हजरत सात रजी अल्लाह तन जो बावजूद इसके कि क्यारकुलसा के, के दर्द में मुब्तला थे लश्कर को मुसलसल चार दिन तक लड़वाते रहे और बिल रुस्तम की फौज को जिसमें ताकतवर जंगी हाथी भी मौजूद थे तारीख की हजीमत नाक शिकस्त हुई जंग कासिया के बाद हजरत साद रजी अल्लाह त ने ईरान के पाया तख्त मदायन की तरफ रुख किया लेकिन इनके पहुँचने से पहले ही शाह ईरान यज्द वहाँ से भाग निकला और हजरत साद रजी अल्लाह तन के लिए मैदान खाली हो गया मामूली सी मुजाहिमत के बाद हजरत साद ने मदाइन पहुँच कर शाही महल्लात पर कब्जा कर लिया जिसके साथ ही तमाम इराक़ अरब पर मुसलमानों का तसलुत कायम हो गया दो सौ सपा सलारी के अलावा हजरत साद रजी अल्लाह तन का इल्मी पाया भी इंतहाई बुलंद था हजरत उमर रजी अल्लाह तन फरमाया करते थे कि जब साद रसूल अल्लाह वसलम से कोई हदीस रिवायत करें तो फिर उसके मुतालिक किसी दूसरे से न पूछो फितनों के दौर में उजलत नशीन की ज़िंदगी बसर की और बिल आखिर रिवायात के मुताबिक सन पचपन हिजरी में इस दार फ़ानी से कूद फरमा गए ये तमाम आश्र मुशरा और महाजरीन में फ़ौत होने वाले आखिरी सहाबी थे अल्लाह इनसे राज़ी हो जरत रजील् तौन के फर्जंदमर बिन साद को वाक़ करबला की एक सरकर्दा शख्सियत के तौर पर जाना जाता है यह कोफा के गवर्नर इब्न ज़्याद की फ़ौज के सपा सलार थे अक्सर रवायात में वाक़ करबला के मुजरमी में शुमार किया जाता है जबकि बाज दूसरी रिवायात इसके बरखिलाफ हैं कि उमर बिन साद ने हती मकदूर कोशिश की कि यह मामला खुश असलूबी से तय हो जाए वल्लम सन छियासठ हिजरी में उमर बिन साद और इसके बेटे हफ्स को मुख्तार सख्ती ने खून हुसैन का इंतकाम लेते हुए कत्ल किया तो सौ सात रजी अल्लाह तआला के भाइयों में उतबा आमिर और उमैर थे उतबा बिन अभी वक़ास वो शख्स था जिसने वहद के दिन रसूल वसल्लम को पत्थर मारा जिसकी वजह से आपके होंठ जख्मी हो गए और दंदान मुबारक भी शहीद हो गए जिस पर हजरत साद रजी अल्लाह तन फरमाया करते थे कि वल्ला में उतबा से ज़्यादा कभी किसी शख्स के खून का प्यासा नहीं हुआ लेकिन फिर रसूल वसल्लम का ये फरमान कि जिसने अल्लाह के रसूल का चेहरा खून आलू किया उस पर अल्लाह का शदीद गज़ो गज़ब है मुझे किफ़ायत कर गया फिर उतबा उसके एक साल बाद हलाक हो गया इसके इस्लाम लाने पर अख्तलाफ पाया जाता है वल्लम उत्बा बिन अभी वकास के बेटे हाशम बिन उत्बा, जो हज़रत मुस बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन के माँ शरीक भाई भी थे फ़तेह मक्का के मौके पर इस्लाम लाए और दौरे से दीकी में फ़ितने इतदाद की जंगों जबकि दौरे फ़ारूकी में इराक़ और शाम की फतूहत में बिलखसूस मार्क कादसिया और जलूला में शजात और बहादुरी के जौहर दिखाए फितनों और खाना जंगी के दौर में हाशिम की तलवार हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन की हिमायत में बेनियाम हुई जंग जमल के बाद जंग सिफीन में भी पेश पेश रहे और इसी में जाम शहादत नौश हजरत सात रजी अल्लाह तन के दीगर भाइयों में आमिर बिन नबी वकास और बिन नबी वक़ास रजी अल्लाह तहुम कदीम साहबी थे इन में उमैर गज्वे बदर में शहीद हुए जबकि आमिर बिन नबी वकास रजी अल्लाह तन की वफात हज़रत उमर की खिलाफत में बिलाद शाम में हुई तो सौरत साद रजी अल्लाह तन के अलावा बनु ज़हरा से ताल्लुक रखने वाले मशहूर और क़दर साहबी हज़रत अब्दुररहान बिन औफ रजी अल्लाह ताल हैं जो हजरत साद की तरह अबू सिद्दीक रजी अल्लाह तन की दावत पर इस्लाम लाने वाले सबकी सहबा में से नीज आशर मुबशर और हजरत उमर रजी अल्लाह ताली की खिलाफत के इंतब के लिए बनाई गई छः अब के शूर में शामिल थे ज़मान जाहलीत में इनका नाम आबद आमर या बाज़ रवायात में अब्दुल्कबा था जिसे बदलकर नबी करीम सल्लासम नेब्दुलरहान रख दिया हबशा और मदीना की तरफ हिजरत फरमाई मदीना आकर तजारत शुरू की और बहुत तरक्की की यहाँ तक के इंतहाई मालदार हो गए अल्लाह के रास्ते में बेतहाशा खर्च करते थे चुनाचे जब सूर तोबा में मुसलमानों को जिहाद के लिए सदक़ा और खैरत की तरकीब दी गई तो रहमान बिन औफ ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अपना आधा माल जो उस वक्त चार हज़ार दिनार बनता था अल्लाह के रास्ते में दे दिया फिर एक मरतबा चालीस हज़ार दिनार पेश किए इसी तरह जिहाद के लिए पांच सौ घोड़े और पांच सौ ऊँट वक्फ़ किए आपका माल इस कदर कसीर हो गया कि एक मरतबा मदीने में आपके सात सौ ऊंट गंदम आटे और दीगर खाने पीने के सामान से लदे हुए दाखिल हुए तो अहले मदीना में शोर मच गया हजरत आयश रजी अल्लाह अन्हा को पता चला तो फरमाया कि मैंने रसूल अल्लाह वसलम से सुना है कि अब्दुलरहमान बिन औफ जन्नत में घिसट घिसट कर दाखिल होंगे आपने ये सुना तो फरमाया कि अम्मा गवार कि मैंने ये तमाम ऊँट इनके सामान और कुजावों समेत अल्लाह की राह में सदका कर दिए आम सदक और खैर का ये हाल था कि एक ही दिन में तीस तीस ग़ुलाम आज़ाद कर देते थे र्ज़ फयाजी और इफ़ाक फ़ीसीबील्ला का सिलसिला आखिरी लमह हयात तक कायम रहा वफात के वक्त भी पचास हज़ार दीनार और एक हज़ार घोड़े राह खुदा में बक्फ किए नीज़ बदरी साहबा ज़्त जिंदा मौजूद थे जिनकी तादाद तकरीबा सौ थी उनमें से हर एक के लिए चार चार सौ दिनार की वसियत की इसी तरह उमहातलम में से भी हर एक के लिए कसीर माल की वसीत फरमाई हती कि आयशा रजी अल्लाह तन ने फरमाया किमान को जन्नत की सलसबील से सैराब फरमाए इस सब के बावजूद अपने पीछे बहुत सा माल छोड़ा जिसमें एक सोने का बहुत बड़ा टुकड़ा भी था जिसे कुल्हाड़ियों से तोड़ा गया यहाँ तक कि तोड़ने वालों के हाथों में छाले पड़ गए नीज़ एक हज़ार ऊंट एक हज़ार घोड़े और तीन हज़ार जन्नतबकी में चलती बकरियाँ छोड़ीं इनकी चार अजवा में से जिन्हें मजमू तौर पर इनके तरक़े का आठवें हिस्सा पहुंचा हर एक के हिस्से में अस्सी अस्सी हज़ार दीनार आए और बकौल अब्न हजरसलानी रहमतल्लाय के हज़रत अब्दरमान बिन औफ रजी अल्लाह तन के कुल तरके की मालियत बत्तीस लाख दीनार बनी वह दो सौ आखिर में बुन जहरा की एक और मरूफ शख्सियत और ताबी मोहम्मद बिन मुस्लिम अलारूफ इबन शहाब जहरी का जिक्र करूँगा जिन्हें मशहूर मौर मोहम्मद बिन साद ने अपनी मशहूर किताब तबकात इबन साद में अहल मदीना के चौथे तबके के बुजुर्गों में शुमार किया है हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह तन की खिलाफत के आखिरी दौर में उस साल पैदा हुए जिस साल हजरत आयशा रजी अल्लाह तह की वफात हुई कुरान सुन्नत हदीस फ़िक्र और सीरत और मगाजी में इनका कोई हम असर इनके हम पल्ला नहीं था हाफजा इतना कवि था कि एक मरतबा जो बात सुन लेते वो हमेशा के लिए लोहे दिल पर नक्श हो जाती महज अस्सी दिन में पूरा कलामुल्ला हिफ्स कर लिया इल्मी मजलिसों में बिला इम्तियाज़ बच्चों और बूढ़ों से इस्तेफादा करते क़ की इस हमगीरी की वजह से अगरचे जुमला लूम फ़नून में इन्हें यकसा दस्तरस हासिल थी लेकिन हदीस व सुनत इनक इनका ख़ास फन था हदीस के बहुत बड़े रावी थे इलम हदीस का कोई भी तालब इलम इन से नहीं रह सकता इल्म हदीस और जरा वददील के इमाम अली अबीनी रहमतल्ला कहते हैं कि हिजाज़ में सिकात का सारा इल्म जहरी और आमर बिन दिनार के दरमियान तकसीम था इनकी अदीस की तादाद दो हज़ार दो सौ तक पहुँचती है जिसमें तकरीबन आधी मुसंद हैं इसके अलावा फ़न सीरत और मगाजी के भी इमाम थे और तारीख़ इस्लाम में ये वो पहले शख्स हैं जिन्होंने मगाजी पर मुस्तिल किताब लिखी इनकी जात से बाद में सीरत और मगाजी का आम मजाक पैदा हो गया इनके शागिर्द मोहम्मद बिन इसहा ने बाद में इस फन में बड़ा कमाल पैदा किया और इसकी वजह से बेपनाह शोहरत और नामवरी हासिल की इमाम मालिक रहा के बकौल दुनिया में ज़ोहरी का कोई मिसल न था जोहरी के ज़माने में जो बनुमै के छः खलफा गुजरे उनसे भी इनके गहरे तल्लुक थे बिलखसूस अब्दुलमलिक बिन मरवान और उमर बिन अब्दुलजीज़ रहमत लाला इनकी बहुत क़दर करते थे उमर बिन अब्दुलजीज़ रहमत ने तमाम ममालिक के महरूसा में ऐलान करवाया था कि सब लोग इबन शहाब जहरी की इब्तः किया करें कि इन से ज़्यादा सुन्नत माजिया का जानने वाला कोई नहीं मिल सकता इनका इंतकाल एक सौ तेईस हिजरी में माह रमजान में हुआ दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाम वरमि वबरकू